देखो गाइस, दिल्ली में बारिश हो रहा है। ये देखिए। और ये देखो, ये सब कोहरा है जो इस तरफ से उस तरफ से आता है, देख सकते हैं। कभी बारिश हो रहा है। सीमेंट देखिए, ये सीमेंट तो देख सकते हैं। अभी 27 जनवरी में बारिश हो रहा है दिल्ली में। क्या बात है, देख सकते हैं।